टुडे स्वराज्य संस्था महानगरपालिका नगरपालिका रणधुमाळी नेत्यांचं मन कोणाला जनतेचा कौल कोणाला पहा फक्त महाराष्ट्र टुडे ट्वेंटी फोर न्यूज वर आज 28 ग्यारह 2025 को अकोला महानगर पालिका के कमिश्नर को ऑल इंडिया मजलिस मुस्लिमीन अकोला शहर और वाहतुक अकोला ज़िला इसके तरफ से एक निवेदन दिया गया और निवेदन दिया गया इस बात का कि जो जन्म प्रमाण पत्र को रद्द किया गया और जन्म प्रमाण पत्र के जो कार्रवाई को बंद किया गया उसके लिए हमने निवेदन दिए कि भाई जो अट्ठाईस सौ तीन हज़ार बत्तीस सौ दाखिले जो रद्द किए वो दाखिले बनवा कर दिए थे कोर्ट के आदेश से तहसीलदार के आदेश से अगर तहसीलदार कर कोर्ट के आदेश के लिए दाखिले रद्द किए जाते हैं किसी राज्य के दबाव के अंदर तो ये गलत बात है अगर वो दाखिले अवैध है तो फिर जिन्होंने वो दाखिले दिया कोर्ट ने दिया है या तहसीलदार ने दिया तो फिर उन पर कार्रवाई होना चाहिए यदि वो गलत है तो और अगर वो सही है तो वो दाखिले रद्द क्यों है लोगों से वापस क्यों लिए हमारी मांग यही है कि जन्म प्रमाण पत्र बना के देने के काम को जल्द से जल्द शुरू किया जाए जो नागरिकों को त्रास हो रहा है वो तराश को बंद किया जाए 100, दो सौ तीन सौ बरस के कमाने वाले लोगों ने दो दो तीन तीन हज़ार रुपये कोरोड कचरे में लगाकर दाखिले तैयार किए आज उनको परेशानी हो रही है दसवीं के जो स्टूडेंट हैं उनको बोर्ड के सर्टिफिकेट के अंदर कई लोगों के जन्म दाखिले नहीं तो उनको लड़कियों को लड़कों को जन्म दाखिले लग रहे और उसका बहुत बड़ा नुकसान हो रहा तो अकोला शहर वासियों को जो नरक यात्रा भोगने को लगा रहे अकोला महानगर पालिका और यहाँ के राजकीय दबाव तंत्र इसके कोर्ट का जो नुकसान हो रहा है कोर्ट के आदेश की जो पायमल्ली यहाँ पे हो रही है यह नहीं होना चाहिए जन्म दाखिले जल्द से जल्द शुरू होना चाहिए और जिन्होंने गलत तरीके से दिया होगा उन पर कार्रवाई की जाए जिन्होंने गलत तरीके से लिया होगा उन पर कार्रवाई की जाए हमारा बोलना है कि रनिंग के जन्म दाखिले जल्द से जल्द शुरू किया जाए कमिश्नर साहब को अकोला महानगर पालिका के हमने सब समझा के बताया कमिश्नर साहब ने हमारे बात की हमारे निवेदन की गंभीर दखल ली और जल्द से जल्द कार्रवाई करके जन्म दाखिले देने का काम यहां पर शुरू किया जाएगा ऐसा उन्होंने आश्वासन दिया जिसके अंदर हमारे पूरे अकोला शहर के जिला के मजलिस इत्यादुल मुस्लिम यानी ए आई के पदाधिकारी यहाँ पर मौजूद है कार्यकर्ता मौजूद है आने वाले समय में हमारी मांग पूरी नहीं होती है अगर तो हम और उग्र रूप से आंदोलन यहाँ पर करेंगे होने वाले परिणाम की जवाबदारी अकोला महानगर पालिका की रहेंगी जन्म दाखलेच्या विषयावर एमआयएम गरजली अकोला शहरातील नागरिकांना जन्म प्रमाणपत्र निर्गमन बंद केल्यामुळे होणाऱ्या गंभीर अडचणींची दखल घेत ऑल इंडिया मजलिस ए एतेहादुल मुस्लिमिन अकोलातर्फे आज नगर आयुक्तांना निवेदन सादर करण्यात आले वाढत्या तक्रारी आणि नागरिकांच्या होत असलेल्या त्रासावर एआयएमआयएमने तीव्र नाराजी व्यक्त केली निवेदनात सांगण्यात आले की न्यायालयाच्या आदेशानुसार तयार केलेली आणि प्रमाणपत्रे रद्द करण्यात आली असून काही नागरिकांकडून पूर्वी दिलेले दाखले परतही घेतले जात आहेत या निर्णयामुळे गरीब व सर्वसामान्य लोकांचे आर्थिक नुकसान होत असून शासकीय सेवेबाबत असंतोष वाढत आहे ए आय एम मागणी करण्यात आली की प्रक्रिया तात्काळ सुरू करून लोकांना दिलासा द्यावा ए आय एम एमच्या प्रतिनिधींनी आयुक्तांसमोर हे मुद्दे स्पष्टपणे मांडत त्वरित कारवाईची मागणी केली आयुक्तांनी संपूर्ण प्रकरणाची चौकशी करून जन्म प्रमाणपत्र प्रक्रिया लवकरात लवकर सुरू करण्याचे आश्वासन दिल्याचे समजते निवेदन देता मोहम्मद मुस्तफ़ा आसिफ अहमद खान जावेद पठान शेख वसीम शेख हमजा चांद खान मोहम्मद शाकिर मोहम्मद साद शेख इरशाद शेख इमरान शेख हसनैन रहमत खान साद खान जिया खान शेरा पहलवान शेख अदनान मोहम्मद अतिक महमूद पठान फैजुल खान जुनेद पठान अरबाज शेख आदि उपस्थित होते हैं ए ने स्पष्ट के लिए कि जनता को रही तकलीफ देखकर ही यह निवेदन दिया गया है जर प्रशासनाने तात्काळ सेवा सुरू केली नाही तर लोकशाही मार्गाने आंदोलन करण्यास भाग पाडले जाईल महाराष्ट्र टुडे मराठीसाठी ब्युरो रिपोर्ट समीर खान अकोला